गुड मॉर्निंग एवरीवन। टुडे वी आर हियर एट ओडिशा डायग्नोस्टिक एंड आज हमारे साथ हैं डॉक्टर RVS कुमार, कंसल्टेंट इन ENT। हेलो सर। Hello, good morning everyone. So today we are talking about snoring. Snoring माने खराटे। खराटे का मतलब है कि जो रात को सोते समय ज़ोर से आवाज़ करते हैं और सांस लेने में तकलीफ़ होता है। तो मेन चीज़ होता है कि जो लोग थोड़ा सा ओबीज होते हैं, मोटा होते हैं, जिनका डायबिटीज़ है और जिनका बाकी साइड इफ़ेक्ट्स मैंने छोटा सा गला है और नाक थोड़ा बंद है, उन लोगों का खराटे होता है। और खराटे इज़ नॉइजी ब्रीदिंग एंड इट्स अ सीरियस इश्यू। ये बहुत ही सीरियस मैटर है। इसमें क्या होता है कि जब दिन में सांस लेते हैं, नाक से सांस जाता है और सांस लेने में कहीं ना कहीं रुकावट आती है। रुकावट 3 जगह में हो सकती है, एक है नाक, एक है गला और एक है लंग्स, फेफड़े में। तो इसमें क्या होता है कि सांस दिन में कुछ होता नहीं है, क्योंकि दिन में हम लोग अवेक रहते हैं, ब्रेन के कंट्रोल में रहते हैं। इसीलिए क्या होता है कि हम लोग सांस नाक से भी नहीं जाता है तो मुंह से भी जाता है, तो हम लोग को इसको पता नहीं लगता है। लेकिन जब हम लोग रात को सोते हैं तो हम लोग ब्रेन के कंट्रोल में सोते हैं, तो उसमें क्या होता है, जब सांस नाक से नहीं जाता है तो मुंह से जाता है। जब मुंह से जाता है तो मुंह के पीछे में जो सॉफ्ट पार्ट है, जिसको हम पैलेट कहते हैं, सॉफ्ट पैलेट, यूवुला, तो वो चीज़ वाइब्रेट करता है। वाइब्रेट करके जितना जोर साउंड आता है उतना ऑक्सीजन की कमी ब्रेन में महसूस होता है। तो इसका ये है कि मैकेनिज़्म ये है कि ब्रेन में ऑक्सीजन की कमी पता लगता है। क्योंकि हम लोग अचेत होते हैं, मसल सब रिलैक्स होता है, तो उस समय क्या होता है, नाक से सांस नहीं जाता है। नाक का इधर हड्डी टेढ़ा है या नाक में कुछ मांस पड़ा होगा, तो उसमें क्या होता है, नाक से सांस सफिशिएंटली नहीं आता है तो मुंह खुल जाता है और मुंह से सांस जाता है। जब मुंह से सांस जाता है तो मुंह के पीछे में जो सॉफ्ट मसल्स है वो वाइब्रेट करने लगते हैं और इसका असर होता है आपका हार्ट पे, ब्लड प्रेशर पे और डायबिटीज़ पे। तो 2 प्रकार का स्नोरिंग है। एक है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, माने ऑब्स्ट्रक्शन होगा एट द लेवल ऑफ द नोज या एट द लेवल ऑफ द ओरल कैविटी या एट द लेवल ऑफ द थ्रोट। और सेकेंड है सेंट्रल, जो कि ब्रेन में ऑब्स्ट्रक्शन पता लगता है। तो इसको जानने के लिए स्लीप स्टडी करना पड़ता है। स्लीप स्टडी है एक ओवरनाइट स्लीप, जिसमें आप रात को 8 बजे से सवेरे 8 बजे तक आपका ब्लड प्रेशर, पल्स, सैचुरेशन और लेग मूवमेंट, बॉडी मूवमेंट, ये सब आपका नींद में रिकॉर्डिंग किया जाता है। और ये नॉन इन्वेजिव टेक्निक है, जिससे आपको पता लगता है कि आपका एक 8 घंटे का साउंड स्लीप में कितना टाइम आपका सैचुरेशन कम होता है, पल्स बढ़ता है, लेग मूवमेंट्स होता है। इससे आपका सीवियरिटी और ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट, ये 2 चीज़ पता लगता है। साउंड सीवियरिटी एक है जो आपका लाउड साउंड दूसरे बगल वाले रूम में भी अगर साउंड सुनाई देता है तो वो सीवियर है ऐसे। लेकिन अगर आप स्लीप स्टडी करेंगे, इसमें एग्जैक्टली पता लगेगा कौन कौन सा टाइम में आपका स्लीप स्टडी, कौन कौन सा टाइम में आपका सैचुरेशन फॉल होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है और हार्ट के ऊपर प्रेशर पड़ता है। तो इससे आपको पता लगेगा ऑब्स्ट्रक्शन है या सेंट्रल है। तो अगर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है तो इसका 2-3 ट्रीटमेंट्स हैं, मोडालिटीज़ है। एक है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, जिसमें आपको वेट थोड़ा सा कमाना है और अनवांटेड फूड, जो जंक फूड बोलते हैं, उसको कम करना है। और दूसरा चीज़ है ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट। एक मशीन आता है जो आपको रात को सोते समय लगाना पड़ता है। उससे क्या होता है कि वो ऑक्सीजन आपको सांस में एक्स्ट्रा ऑक्सीजन बाय फोर्स देगा। इसका एडवांटेज क्या होगा कि ऑन द शॉर्ट टर्म 6 महीना, एक साल में आपका धीरे धीरे खराटे कम होगा, क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत इम्प्रूव करेगा। लेकिन टोटल ओवरऑल ग्रेजुअली वेट लॉस करना है, प्लस 1 kg a मंथ ब्रिस्क वॉकिंग करना है, जो कि आपको 2 किलोमीटर, 4 किलोमीटर और 6 किलोमीटर ऐसे ग्रेजुअली बढ़ाना है। बढ़ा के आपको ग्रेजुअली ओवर अ पीरियड ऑफ 3 मंथ्स कि 6 मंथ्स वेट को कमाना है। और सेकेंड है आपका ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, थायराइड, ये 3 चीज़ का टेस्ट करके उसके हिसाब से आपको ट्रीटमेंट करना है। दीज फैसिलिटीज़
ये जो सुविधा है स्लीप स्टडी, ये घर में भी हो सकता है और ओडिशा डायग्नोस्टिक्स में भी हो सकता है। आप यहाँ पे आ सकते हैं। इसके बाद उसका स्लीप स्टडी का एनालिसिस होता है। एनालिसिस होने के बाद एक एक्सपर्ट से आपको मिलाया जाएगा। एक्सपर्ट डिसाइड करेंगे आपको किस प्रकार का ट्रीटमेंट चाहिए।